इस साल माता रानी की कुछ ऐसी अजीबोगरीब पंडालें बनाई गई जिसे देखकर आपका दिमाग घूम जाएगा। नंबर 1, कलकत्ता में बने इस उल्टे घर वाले पंडाल को देख लो, जिसमें घर के साथ साथ सब कुछ उल्टा बनाया गया है। पर कुछ भी हो, इसमें रखी हमारी माता रानी बहुत प्यारी लग रही है। नंबर 2, पानी पूरी वाला पंडाल। कलकत्ता में ही इस अनोखे पंडाल को बनाया गया है, जिसमें सारी सजावट पानी पूरी से की गई है। लड़कियों को पानी पूरी बहुत पसंद होती है, शायद इसीलिए हमारी माता रानी के लिए पंडाल बनाया गया है। नंबर 3, अब इस भूतिया पंडाल को भी देख लो। भाई कमजोर दिल वाले तो ना ही जाएं। वैसे इतने प्यारे दर्शन करने के बाद आज कोई घमंडी ही होगा जो कमेंट में जय माता दी लिखकर इस सनातनी चैनल को सब्सक्राइब न करे।